आज हूँ विश्व श्रवण दिवस। यह दिवस पालन अवसर में एसबी निर्तार पक्षर भुवनेश्वर यूपीडी समस्त ट्राफिक पुलिस मानकर श्रवण परीक्षण कर ट्राफिक पुलिस कर्म क्षेत्र में प्रतिदिन शब्द प्रदूषण सम्मुखीन होता तेणु यार निराकरण पर श्रवण परीक्षण भली कार्यक्रम को स्वागत कर दिन हेउ अबा राति अहरह कानरे बाजुछि घू घाँ शब्द बेले बेले बड़ बड़ गाड़ीर हर्न एते विकटाल रड़ी करुछि जे कान फाटिगला भली लागुछि। तारि भितरे निज शरीरर सुरक्षा को दृष्टि न देई ट्राफिक पुलिस माने सेमानक कार्य संपादन करिबारे केबे हेले हेड़ा करि नथांती। विश्व श्रवण दिवस अवसर में ओलटपुर एसपी निर्तार पक्षरु ट्राफिक पुलिस मानकर मागणा कान परीक्षा होईछि। प्राय 200 रु अधिक ट्राफिक पुलिस सेमानकर कान परीक्षा करिसंती। विशेषज्ञ माने कान परीक्षा करिबा परे जहार जहा मेडिसिन आवश्यक ताहा मध्य प्रदान करथिले। आमर वर्तमान जी आम सब साउंड पॉल्यूशन होची कि नॉइज पॉल्यूशन होची सेगुड़ा आमर कान को बहुत ही हार्मफुल पहुँचाऊँच सेटा को आम कमेवाई केमती कौन लोक को सूचना दबा कि इयर कट लगातुनी कि बेसी समय जाके यूज करतुनी जमीक आम डीजे नाइट गुड़ा सब आसूची लाउड नॉइज देकी सेगुड़ा केमती कमेले आम आगामी जो जहाँ आग को बंचिया को जाऊँ से एजटा बढ़ो। विभिन्न फ्लैग रे विभिन्न मेसेज दिखाई कौन हियरिंग लॉस हुए केमी प्रिकसन नवा एवं यापाई कौन कौन करवा से जिनस गुड़िक आज आम ये फ्लैग द्वारा लोक अवेयरनेस कराऊँ जे एमती कले तबे परीक्षा पर किछि ट्रैफिक पुलिस को सठिक भावे सुना जाउ नथिबा जणा पड़ी। ट्रैफिक पोस्ट रे अहरह काम करुथिबारु शब्द प्रदूषण पाई एभली समस्या उपजुथिबा जणा पड़ी। जेहेतु आज वर्ल्ड हियरिंग डे अच्छे आज दिन टाइम बाछिलु एक्चुअली ये दिन भल हम समस्त को स्क्रीनिंग टेस्ट करने समस्त को आम डाकी देचु आम जी ट्राफिक कन्स्टेबल अच्छे आज मोर देन 200 जो आज आम स्क्रीनिंग करुँ कम से कम देखू 3टा लेयर आम जो रोचे सेकेंड लेयर एंड इनर लेयर एंड मिडिल लेयर से देखिए बर्तमान एक्चुअली कार के एफेक्ट कर अनुसार सचेतन कराइबो। केवल सचेतनता दिवस रे नुहे प्रति मासरे कार्यरत ट्राफिक पुलिस कर्मचारी श्रवण परीक्षा करिवार आवश्यकता रही। भुवनेश्वर कैमरा पर्सन लक्ष्मी नारायण नीरज पट्टनायक रिपोर्ट न्यूज 7।